मॉर्निंग व्यू चाक घाट, सनराइज हो रहा है, लेकिन कोहरा काफ़ी है और हल्की बारिश हुई है। यहाँ पे जा रहे हैं चाक घाट ब्रिज के पास, वहाँ पे सुबह कोहरा काफ़ी था, हल्की बारिश भी हुई है। बारिश हुई है सुबह और कोहरा भी है। चाक घाट है, चाक घाट ब्रिज जा रहे हैं। चाक घाट ब्रिज चाक घाट ब्रिज। कोहरा काफ़ी है, गाड़ियाँ आ रही हैं जा रही हैं, कोहरा बहुत है और सुबह